सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखात् भवेत्। ओम शांति शांति शांति। आदरणीय इंद्रेश जी, आदरणीय नंद किशोर जी, आदरणीय भंते डॉक्टर आनंद थेरो जी, सभागार में उपस्थित देवियों एवं सज्जनों, आज मैं विदुषी लेखिका मेरी अनुजा डॉक्टर शीशम बंसल अग्रवाल जी के द्वारा लिखित ओम ब्रह्मांड का नाद इस विषय पर इसके लोकार्पण के शुभ अवसर पर मैं उन्हें कोटि कोटि हार्दिक बधाई ज्ञापित करती हूँ। और ओम इस विशाल गहन सूक्ष्म रहस्यमय और जितना कहा जाए इस पर उतना कम है, क्योंकि हम प्राणी हैं और प्राणी ईश्वर के बारे में कल्पना भी नहीं कर सकता। उसकी सर्वमत्ता, सर्व अधिष्ठानकृत और उसकी सर्वज्ञता के बारे में केवल हम कल्पना कर सकते हैं कि उसने बनाया है। तो उस विषय पर मैं अपनी व्यक्तिगत परिकल्पना, भावना एवं विचारों का प्रस्तुतिकरण भारतीय वैदिक संस्कृत साहित्य का आश्रय लेकर के करने जा रही हूँ। असतो मा सद्गमय की भावना से सुसमृद्ध, सुसंस्कृत एवं विचारों को जो हमारे मनुष्यों के द्वारा यहाँ पर अजस प्रवाह, अजस इतिहास का प्रवाह भी कालखंडों के द्वारा उसको अवरुद्ध नहीं कर पाया और भारतीय मनुष्यों के मनन, चिंतन एवं अनुभूति से समन्वित सत्यमेव जयते का जो अक्षुण विचारधारा थी, वो आज तक वैदिक काल से लेकर के निर्बाध गति से सर्वत्र प्रवाहित हो रही है। ये हमारे लिए गौरव का विषय है। हम भारतीय हैं, इसलिए हमारे गौरव का विषय है कि कालखंडों में कहीं पर भी अवरुद्ध नहीं हुई और आज भी हम इस मंच पर ओम का विवेचन लेकर के यहाँ पर उपस्थित हुए हैं। तो ये हमारे लिए गौरव का विषय है। इस पर मैं आप सब के लिए, आप सबको बधाई देती हूँ और एक बार आप लोग खुले मन से ताली बजाइए। अब पुनः हम ब्रह्मांड के कारणभूत, अधिष्ठानभूत, चैतन्यभूत की जगत नियंता, उसकी सर्वज्ञता, उसकी सर्वशक्तिमता का यथार्थ अनुभव नीलक्षीर विवेकी हंस की भांति वैदिक ऋषियों ने किया और उन्हीं के भगीरथ प्रयासों के कारण उपनिषदों का और वेदों का ज्ञान दिवाकर इस क्षितिज पर द्वैदिप्यमान हुआ। वेद, उपनिषद अप्रतिम निधि हैं, न केवल भारतवर्ष की परंतु समूचे विश्व की अप्रतिम निधि हैं। और वेद का अर्थ है विज्ञान धातु से ज्ञा प्रत्यय लेकर के बना है, जिसका अर्थ है जानना। जो नहीं जाना गया, जो अज्ञानता की चीज है, जो हम नहीं जानते, वो सब वेद में है। इसी प्रकार उपनिषदों का अर्थ है उपसर्ग पूर्वक सद धातु से उपनिषद शब्द का की व्युत्पत्ति हुई है। उपनिषद का प्रतिपाद्य विषय है पर ब्रह्म परमात्मा का ज्ञान कराना। इसके द्वारा अविद्या का नाश, आत्मज्ञान की प्राप्ति एवं दुखों का नाश होता है। उपनिषदों का प्रतिपाद्य विषय तो आपने देख लिया। उपनिषदों में ईशावास्योपनिषद प्रथम उपनिषद है और यह स्वीकृत किया गया है उसमें कि सच्चिदानंद घन परब्रह्मा को ओम शब्द से, ओम संज्ञा से अभिहित किया गया है। ओम पूर्णम मदः पूर्णम इदं पूर्णात् मुदच्यते पूर्णस्य पूर्णम आदाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम से जो पूर्ण है, समूचा है, अखंड है, उसमें से कुछ लेने
ब्रह्म के बारे में केवल कल्पना ही हो सकती है। और जितनी हमारी बुद्धि है, जितनी सद्बुद्धि है, और केवल हमारे मार्गदर्शन में उपनिषद और वेद ही इसके लिए सक्षम है। ओम पावन अक्षर है। यदि श्री वामन आपटे की शब्दकोश, संस्कृत शब्दकोश है, यदि उसे देखा जाए तो उसमें उन्होंने लिखा है कि ये मंत्र के आरंभ में उच्चारण होने वाला पावन उच्चारण है। पावन शब्द है और अंग्रेजी में इनवेरेबल, अव्यय, अक्षर, अक्षर, अव्यय का अर्थ होता है न व्ययम वेतीति, जिसका कोई खर्च नहीं हो रहा है, जो एज इट इज है। हम जब पैदा हुए, आप हमारे बाद पीढ़ी आएगी, वो भी उसी रूप में देखेगी। खर्च तो दुनिया की चीजें होती हैं, भौतिक संसाधन खर्च होते हैं, परंतु निर्विकार, निर्विकल्प, जिसकी हम कल्पना नहीं, और उसके साथ साथ अक्षय, अक्षर, अव्यय, ये सारे के सारे विशेषण ब्रह्म परमात्मा के हैं, जो ओम का प्रतीक, ओम जिसके बारे में, ओम एक शब्द, एक जो कहिए नाद, ध्वनि ओम के ही बारे में है। अब यदि हम उपनिषदों में मांडूक्य उपनिषद, मांडूक्य उपनिषद का यदि हम अनुशीलन करें तो मांडूक्य उपनिषद में ब्रह्म को, ओम को लोकातीत महिमा मंडित किया गया है। इसको ध्यान से सुनिए। ओम इति इक्षरइदं सर्वं तस्य उपव्याख्यानं भूतं भवत् भविष्यदिति सर्व ओंकार एव यच्चान्यत् त्रिकालीतं तदपि ओंकार एव। इसी प्रकार से कठोपनिषद में भी समस्त उपनिषद ओम का गुणगान, महिमा गान जिस प्रकार से करते हैं, वो देखने लगे। सर्वे वेदा यत् पदम मानन्ति सर्वांसि तपांसि सर्वांसि च यत् वदन्ति यत् इच्छन्तो ब्रह्मचर्यं चरन्ति तत्ते पदं संग्रहेण ब्रवीमि ओम इति एतत्। अंग्रेजी में the goal which all the Vedas proclaim, of which all the works of penance proclaim. In brief, I tell you, it is Om. यम का यह वाक्य है। उपनिषद में, कठोपनिषद में बालक नचिकेता है और यम उनको बता रहे हैं what is Om. The goal which all the Vedas proclaim, of which all the words of penance proclaim. I tell you in brief, it is Om. यहाँ पर कठोपनिषद में आपने देख लिया कि ओम को अक्षर ब्रह्म से संदर्भित किया गया है। यदि हम योग दर्शन, महर्षि पतंजलि के योग दर्शन का अनुशीलन करें तो वहां पर कहा गया है पुरुष विशेषः ईश्वरः तस्य वाचकः प्रणवः। वहां पर प्रणव शब्द का प्रयोग किया गया है ओम के लिए। तो यह जब व्याख्या पढ़ते हैं, भाष्य पढ़ते हैं, तब वहां पर यह स्पष्ट हो जाता है कि ओम प्रणव एक ही है और ओम को ईश्वर का अभिधेय अर्थ ओम है और प्रणव का अर्थ है ओम। इसलिए ओम और प्रणव में कोई अंतर नहीं है। अतः प्रणव का अर्थ है उत्कृष्ट रूप से जिसकी स्तुति की जाती है, जिस शब्द के द्वारा, वह शब्द प्रणव है। उस प्रणव का स्वरूप ओम है, यह ध्वनि रूप है। अतः यहाँ पर अ, उ, मा का एकीकरण हुआ है। अब मैं अपना संक्षेप संक्षेप में मैं थोड़ा बता दूं आपको। निष्कर्षता ओम अक्षय निराकार ब्रह्मांड का नाद नित्य परमेश्वर का प्रतीक है। ब्रह्मांड संस्कृति का और सभ्यता की आधारशिला है। और यदि हम ओम का
दैविक हर प्रकार से पुष्टि होती है, शरीर स्वास्थ्य लाभ प्राप्त करता है। अतः यहाँ पर ओम बीज मंत्र है जो समस्त सृष्टि का प्रतिनिधित्व करता है। और थोड़ा सा संक्षेप में मैं आपको राजकुमार दाराशिकों के विषय में बताऊंगी। राजकुमार दाराशिकों ज्यादा उनका आप सब परिचित हैं। उन्होंने उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद किया है। उनके अनुसार उपनिषद जो हैं वे ओशन ऑफ मोनोथिज्म, एक ईश्वरवाद के प्रतीक हैं। एक ईश्वरवाद है, उसमें सब कुछ एक ईश्वरवाद है और केवल उसमें लफ्जाए इख्तिलाए लफ्जी भाषा और प्रस्तुति का अंतर है। एक्सप्रेशन एंड लैंग्वेज डिफरेंस, भाषा और प्रस्तुति का अंतर है। केवल लैंग्वेज में कोई कुछ नाम ले रहा है, कोई कुछ नाम ले रहा है, कोई कुछ नाम ले रहा है, लेकिन सबका गमन, सबका गंतव्य, सबका ध्येय, समस्त मनुष्य जाति का ध्येय, मनुष्य का अंतिम स्थान हो। अंत में मैं अपनी विदुषी बहन अनुजा डॉक्टर शीशम बंसल अग्रवाल जी को पुनः हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ, कोटि कोटि बधाई देती हूँ। उन्होंने ओम पुस्तक पर इतना गहन विषय पर अपना ध्यान एकत्रित करके जो कलेवर हमारे सामने प्रस्तुत किया है वह गागर में सागर भरने जैसा है और यह उक्ति को चरितार्थ करता है। यह पुस्तक जनजीवन को लाभान्वित करे और विदुषी लेखिका को यश के उन्नत शिखर पर पहुंचाए, यही मेरा शुभ आशीर्वाद है। मेरी शुभकामना